एक छोटी चिड़िया जंगल में रहती थी। एक दिन जंगल में आग लग गई। सब जानवर डरकर भाग गए, लेकिन चिड़िया अपनी चोंच में पानी भरकर आग पर डालने लगी। बाकी जानवर हंसने लगे और बोले, तुम्हारे बूंद बूंद पानी से आग कैसे बुझेगी? चिड़िया बोली, शायद आग न बुझे, पर मैं अपना कर्तव्य निभा रही हूं। अंततः देवता प्रसन्न हुए और बारिश हुई। आग बुझ गई। यह कहानी सिखाती है कि छोटा प्रयास भी बड़ा बदलाव ला सकता है।